मैं खन मैं दा जरक कना मिदटांग सुजोग की बाñ ñam दाड़ेया आमार लाइफ रे घुरे चलाव लगित ते चेदा उनी के आम सुक्रे बाय दोहेत निया आम लेका तो उनी तो बाय दुलड़िन तहना चेदा उनी के आम सुक्रे बाय दोहेत निया बुझ किदिन तो चेदा रोड हेज सनायेद मेया इᱧ मेता में थेना आमेम बड़ाया इन आरो आमके इñरेन दुलड़िया बेनाव सनाñ तहना इᱧ लाइफ रे आरो रुआड़ अगु सनाñ तहना खूब कष्ट होयो तीन तहना तोबे चेदा बाम रोड हे हचुइन केना आमार लाइफ रे रुआड़ अगु दोñ दड़ियाम गया आम जखन गी इन सेनम कोयका तखन गी आम निजे के अडी खराबेम बुझा प्लीज ओना को आलम मेना राज सनाñ केना सेदिन इन हनी राग लेदा आम मिद धाव कते हो बाम बेंगे रुआड़ दिने प्रत्येकटी निदा इन बेंगे कते तहन कान तहना आर आमा इन कथा गिन दिसये तहना आम सेनिन कोय लेखाय इन कष्ट गिन दिसया उना निदा बिन जपि तेन ता कदा उना दिन बिन जम तेन ता कदा सॉरी प्लीज सिके कኝ में आमा सॉरी दो बाय दड़िया इन पारमाकान कष्ट दिन को रुआड़ अगु दया कते नौकान कथा तो आलम मेना इᱧᱟᱜ कष्ट होयो कना भालीम तहना इन हन चेष्टाया भाली तह लगी तो प्लीज एटा होड़ा मोने सा नौका दो अलुम खेला अच्छा सारे के मिदटांग सुजोग हो बाñ ñama मिटे कथाñ लेया आम चेदा इन ठे रुआड़ हेज सनायेद मेया चेदा आम तिहिñेम एकाई कना ओनाते ताव रहो एकाई ते तीना कष्ट बुजुग तहना जहाय कष्ट नाम कदा उनीगी बुझ कदा बाय प्लीज जस्ट मिदटांग जान सेमिñ में आमा मोने दो ची चोयले इᱧᱟᱜ मोने दो बाñ दोहो दड़ियेम सारी ना के सेदिन जुदी आमिन बुझ केमा ताहले निंकन अवस्था रे दो हयतो बाñ ñुरुगोआ कथाñ एमाम कना।